हेलो gentlemen, this is Eddie and you're watching your अपना शो। आज हमारे बीच वो हस्ती मौजूद हैं जो किसी तारीफ की मोहताज हैं। अपने दिलो को थाम के रखिए क्योंकि थोड़ी ही देर में हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक मशहूर ज़माना जो कच्चा जेल रोड और ठोकर के मशहूर ज़माना ब्रोकर है। जहाँ भी ब्लैक एंड वाइट सूट नज़र आता है हमारा उनका ख्याल हमारे दिल में एकदम आ जाता है। जी हाँ बिल्कुल, yes, the one and only coming doggy, वो हम कामान से आज पूछते हैं जी। कामान, हमारा पहला सवाल आपसे है, आपकी पैदाइश कहाँ हुई? मुझे पैदाइश का तो सही याद नहीं, वैसे किसी फट्टे के ऊपर या नीचे हुई होगी। वेरी सैड। अच्छा तो मिस्टर कामरान, आपने अपना बचपन कहाँ गुजारा? बचपन का क्या है, कभी किसी गोश्त की दुकान पे तो कभी किसी दुकान पे। अच्छा तो हमें ये बताइएगा कि आपने तालीम कहाँ से हासिल की? तालीम तो हमारे खून में रची बसी हुई है, काटना तो हमने बचपन में ही सीख लिया था। और आपके उस्ताद तो बहुत से हैं, पुलिस के कुत्ते, आवारा कुत्ते, वैसे उस्ताद और गुरु तो बुलडॉग है। अच्छा तो अब हमारा आखिरी सवाल है आपसे कि आपने अपनी जवानी कहाँ गुजारी? जवानी तो हमने ठोकर और कच्चा जेल रोड पे गुजारी, फिर कर्जा उठा कर दुबई चले गए और वहाँ भी फिर कुत्तों वाली हुई और वहाँ से भी निकाले गए। ओहो वेरी सैड। जी हज़रात, ये थे मिस्टर कामरान हमारे साथ। अब तक के लिए हम इजाज़त दीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक सेम हेयर सेम प्लेस वी विल मीट अगेन। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।